शरबत बनफ़शा सब के लिए यकसा मुफीद, हमदर्द अजमल किसी का ले लें। मौसम गर्मा में गले की ख़राबी, खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, बुखार, ठंडे या नीम गर्म या ताज़ा पानी में या दूध में 2 से 4 चम्मच शरबत 2-3 बार इस्तेमाल करें, या अर्के कासनी या अर्के का उज़मान या अर्के अजवाइन 60 ml में मिलाकर सुबह शाम पिएँ। तस्कीन और फ़रत भी बख्शता है, नींद भी लाता है। मौसम सरमा में दूध, चाय या अरक या पानी हस्बे मिजाज गर्म या नीम गर्म कर लें, या गर्मा में सर्द इस्तेमाल करें। गर्मा हो तो सर्द पानी या सर्द दूध वगैरह या अरक, और अगर गर्मा हो ठंडा ही रखें, अगर सरमा हो तो उसको नीम गर्म कर लें, या असूल याद रखें। ऐसे ना उतरने वाले बुखारों में